ये कहानी है एक ऐसी लड़की की जिसे समाज ने ठुकराया, लेकिन उसने पूरे समाज को चुनौती दे दी। उसका नाम था फूलन। छोटा सा गांव, गरीबी से भरा घर, जहां बचपन खेलना नहीं सहना सिखाता है। फूलन भी उन्हीं बच्चों में से एक थी जिसके हाथों में गुड़िया नहीं जिम्मेदारियां थी। लेकिन असली दर्द तब शुरू हुआ जब उसे बहुत छोटी उम्र में शादी के बंधन में बांध दिया गया। एक ऐसा रिश्ता जिसमें प्यार नहीं सिर्फ दर्द था। हर दिन हर रात उसके सपनों को कुचला जाता रहा। वो चीखती रही, लेकिन उसकी आवाज़ दीवारों से टकराकर लौट आती। एक दिन वो सब सह नहीं पाई और वापस अपने घर भाग आई। लेकिन क्या समाज ने उसे अपनाया? नहीं, उसे बदनाम किया गया, उस पर उंगलियां उठाई गईं। उस दिन एक मासूम लड़की मर गई और जन्म हुआ एक आग का। समय बीतता गया और हालात उसे उन रास्तों पर ले गए जहां से लौटना नामुमकिन था। डकैतों का गिरोह, बंदूकें, खून और बदले की आग। फूलन अब बदल चुकी थी। अब वो डरती नहीं थी, अब लोग उससे डरते थे। लेकिन उसकी आंखों में आज भी वो दर्द था जो उसे हर रात जगाता था। फिर आया वो दिन जिसने इतिहास बदल दिया। साल 1981, गांव बिहमई। वो धीरे धीरे आगे बढ़ रही थी, हाथ में बंदूक, आंखों में आग। हर कदम के साथ उसके दिल की धड़कन तेज हो रही थी। ये सिर्फ हमला नहीं था, ये बदला था, उन जख्मों का जो उसे कभी भरने नहीं दिए गए। और फिर गोलियों की आवाज़ गूंजी, चीखें, खून और खामोशी। उस रात पूरा गांव दहशत में था और एक नाम पूरे देश में गूंज रहा था, बैंडिट क्वीन। पुलिस, सरकार सब उसके पीछे थे, लेकिन वो पकड़ में नहीं आई। वो जंगलों की रानी बन चुकी थी। लेकिन हर कहानी में एक मोड़ आता है। 1983, हजारों लोगों की भीड़ और बीच में खड़ी थी फूलन। उसने अपने हथियार नीचे रख दिए। आत्मसमर्पण। क्या ये हार थी या एक नई शुरुआत? जेल की सलाखों के पीछे उसने सालों बिताए, लेकिन इस बार वो टूट नहीं रही थी, वो खुद को बना रही थी। समय बीता और एक दिन वो जेल से बाहर आई, लेकिन इस बार डकैत बनकर नहीं, एक नेता बनकर। मेरे भाइयों और बहनों, आज हम यहाँ एकजुट हुए हैं। पहले मेरे पास हाँ, सिर्फ एक बंदूक वही फूलन जिसे कभी समाज ने ठुकराया था। अब वही समाज उसे सुन रहा था। वो संसद तक पहुंची, लेकिन क्या उसका अतीत उसे छोड़ पाया? नहीं। साल 2001, दिल्ली की सड़कों पर कुछ गोलियों की आवाज़ और सब खत्म। एक कहानी जो दर्द से शुरू हुई थी, खून से गुजरी और इतिहास बन गई। फूलन देवी।